हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। चलो जी, हम तो चलते हैं अपने जिम, बाकी को वेट करते हैं। थोड़ा जल्दी जा रहे हैं उनसे, कुछ हम पेट केसेस मार लेंगे उनसे पहले, रोनते रहने दो उनको। हमें क्या पता था, ये तो मुझे पहले आके बैठा हुआ है। ये क्या चक्कर है भाई, सबसे पहले आके क्यों बैठ गया तू। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। है वही बात नहीं, अभी वो आएगा बताएगा तेरे को। क्या टाइम हो रहा है? अभी वो आएगा बताएगा तेरे को। 5 बजे का टाइम है तो पहले कैसे बैठ गया, 1 घंटा पहले आके बैठ गया। कोई बात नहीं। Home it sucks, I've had enough. I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. और कैसे हो? बस सब बढ़िया भाई, तेरी दुआ है सब। सब बढ़िया है। चल बाय। ओके बाय। बाय। रात को सुबह मौसम में क्या हवा सही चलती है ना, स्कूटी का मजा ही लगाता रात में घूमने का। गुड़गावा के लिए यहाँ से जगह बताओ कौन सी पड़ती है। द्वारा और कौन जाता है गुरुद्वारा कहाँ पे है, प्लीज कमेंट में बताना। अब चिकन खाने की दूर कौन जाता है? हाँ भाई, चिकन खाने की दूर कौन जाता है? इतनी दूर भाई देखो, जहाँ का टेस्ट लग जाए मुँह पे नहीं खाना चाहिए। अब हमें पसंद है भाई लाजपत नगर का, लाजपत नगर जा रहे हैं जनकपुर से लाजपत नगर। अब देखते हैं वहाँ का टेस्ट, आगे आपको बताएंगे। बताओ यार, चिकन खाने दूर जाएंगे, देखते हैं वहाँ का टेस्ट।